की अपन बात करते हैं तो एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड जो है ये क्या करता है, ये जो है बलगम यानी म्यूकस यानी कि कफ थूक को पतला करने में मदद करती है। एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड क्या है, म्यूकस को पतला करता है यानी बलगम को पतला करता है। गुआइफेंसिन जो है ये जो खांसी के दौरान बलगम आता है ना, बलगम या म्यूकस जो है उसको बाहर निकालने में मदद करता है। तो जो एम्ब्रोक्सोल था वो बलगम पतला कर रहा था, गुआइफेंसिन जो है जो बलगम है उसको बाहर निकालने में मदद करता है। जो टर्बिटोलिन सल्फेट जो आप देख रहे हैं इसमें जो ये जो एक ब्रोंकोडाइलेटर के रूप में काम करता है। ब्रोंकोडाइलेटर यानी दोस्तों जो सांस की नली हैं उनको जो है फैला के काम करता है ना, रिलैक्स करने का काम करता है। और मेंथोल जो लास्ट में इसका काम है ठंडक और गले में जो है सूथिंग इफेक्ट दे, आराम प्रदान करता है। तो